अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर मोहम्मद अली नाज हाजिर है आज आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ। उम्मीद करता हूं कि आज का टॉपिक आपको पसंद आएगा और मेरी इस वीडियो को आप मुकम्मल देखने के बाद लाइक करेंगे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। दोस्तों, आज का टॉपिक इंतहाई अहमियत का हामिल है, जिसका नाम काली खांसी या हुपिंग कफ है। हुपिंग कफ इसलिए से कहा जाता है कि इसके खांसते वक्त मरीज के मुंह से हुक की आवाज निकलती है जो सीटी नुमा होती है। ये खांसी दौरानुमा होती है। मरीज खांसते खांसते बाजुकात गिर जाता है और बाजुकात उसको किसी दीवार वगैरह का सहारा लेना पड़ता है। और अगर मरीज सोया हुआ हो तो वो उठकर बैठ जाता है। बच्चे इसका खास शिकार होते हैं। 1 से 5 साल के बच्चे इसकी जद में ज्यादातर आते हैं। वैसे किसी भी उम्र के बच्चे या बड़े इसमें मुब्तला हो सकते हैं। ये एक बैक्टीरिया की वजह से होती है जो कि बॉर्डिटेला प्रोटेसिस एक जरासीम है। दोस्तों, ये जब जरासीम मुंह के जरिए किसी तंदुरुस्त इंसान या बच्चे के लंग्स में जाता है तो उसे इस मर्ज में मुब्तला कर देता है। पहले हल्का जुकाम होता है और बुखार भी हो सकता है और बुखार के साथ ये खांसी शुरू हो जाती है, जिसका दौरानिया यानी कि टाइम पीरियड जो है वो 1 से 2 हफ्ते और बाज़ औक़ात इससे ज्यादा टाइम भी लग जाता है। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि इसकी रीजंस क्या हैं, यानी कि ये किन वजूहात की बिना पर होती है और कहां से ये होती है। ये ज्यादातर गैदरिंग के मकामात पर सांस लेने की वजह से होती है, क्योंकि कोई भी मुतासरा शख्स अगर उसमें शामिल है तो जब वो खांसता है तो उसके मुंह से निकलने वाले कतरे यानी ड्रॉप्स जो है वो हवा की नमी में दाखिल हो जाते हैं। हवा के जरिए ये तंदुरुस्त इंसान तक पहुंचते हैं और उसे भी ये मुब्तला कर देते हैं। या फिर एक साथ बैठकर खाने की वजह से अगर मुतासरा शख्स खांसता है तो उसके सांस के जरिए, या फिर मुतासरा शख्स का जूठा पीने की वजह से या जूठा खाने की वजह से, और एक घर में जब बच्चे होते हैं एक साथ सोते हैं तो उनका एक साथ सोने की वजह से या साथ मिल बैठने की वजह से ये मर्ज एक दूसरे को हो जाता है। ये इंतहाई तकलीफदेह मर्ज होता है, इसीलिए इसको काली खांसी कहा गया है कि इसको खांसते वक्त खांसने वाले का रंग भी तब्दील हो जाता है। दोस्तों, इसलिए जरूरी है कि एहतियाती तदाबीर अख्तियार की जाएं। अगर किसी शख्स को ये कफ है तो वो खांसते वक्त मुंह पर कपड़ा रखे और दूसरों को महफूज रखे। अगर किसी बच्चे को घर में है तो उसे दूसरे बच्चों से जरा अलहदा रखें जब तक कि वो तंदुरुस्त ना हो जाए, और एक दूसरे बच्चे का जूठा ना खाएं और ना पिए। और दूसरा, सफाई सुथराई का खास ख्याल रखा जाए। पॉल्यूशन वाली जगह पर ना जाया जाए, और अगर जाया जाए तो फिर मास्क वगैरह का इस्तेमाल किया जाए। और उसके साथ साथ चूंकि इन दिनों में अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में स्मोकिंग शुरू हो जाती है, तो स्मोकिंग के दौरान ये मर्ज होने के ज्यादा चांस होते हैं। ऐसी सूरत हाल में खास एहतियाती तदाबीर अख्तियार की जाएं। मुंह और नाक पर कपड़े का या मास्क का इस्तेमाल किया जाए। अब मैं आपको इसका इलाज बताता हूं, जो कि इंतहाई कामयाब और शाफी इलाज है। दोस्तों, होम्योपैथी एक बेहतरीन तरीका इलाज है। इसकी जो मेडिसिन इस्तेमाल कराई जाती है वो है ड्रूसरा, जो 30 ताकत में इस्तेमाल कराई जाती है। उसके साथ एपिकाक है जो कि 30 ताकत में इस्तेमाल कराई जाती है।
बेलाडोना है जो कि 30 की ताकत में इस्तेमाल कराई जाती है, और काली कार्ब है जो कि 30 ताकत में इस्तेमाल कराई जाती है, और इसके साथ दीगर अद्वियात हैं जो आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। ये इसकी बेहतरीन अद्वियात में शामिल है जो कि अलामात के तहत इस्तेमाल कराई जाती हैं। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।